अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा YBR125Z कह लेंगे। बहुत ही प्यारा मॉडल है और बहुत ही कमाल का कलर है, स्काई ब्लू कलर में है। टोटल ही जेन्युइन है। जिस भाई को चाहिए वो मुझसे रब्ता कर सकता है। लॉकडाउन के अंदर भी काम हो रहा है, कुछ लोग काम कर रहे हैं कह लेंगे छुप छुपा के। बहुत ही प्यारी बाइक है। जिस बाइक को भी चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है और कमेंट्स में मैसेज वगैरह करके शॉप का पूछ सकता है और नंबर भी ले सकता है। अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा Yamaha YBz DX वालेकुम। जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि अभी मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा YBz 125 cc। ये देखें YBR है, यामा की YB 125Z मॉडल है। टोटल ही जेन्युइन है, मोबाइल पूरे मार्केट में है। बहुत प्यारी गाड़ी है। और ये देखें इसका जो चैन कवर है ये भी फैब्रिक है और इसकी सीट जो है वो भी स्पोर्ट्स टाइप बनी हुई है। बहुत ही कंफर्टेबल गाड़ी है ये देखें 8,000 कुछ किलोमीटर चली हुई है। टोटल ही जेन्युइन गाड़ी है। मैं भी आपको पूरी फुल रिव्यू करवाऊँगा बाइक। ये देखें जी, ये भाई इसका मांग रहे हैं 1,15,000। जिस भाई को ये बाइक चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है और शॉप का भी पूछ सकता है। ये इंजन भी देखें बिल्कुल ओके है। टोटल ही जेन्युइन गाड़ी है। देखें हर से फ्रंट से रिव्यू करवा रहा हूँ। बहुत ही प्यारी बाइक है, इंजन भी बहुत अच्छा है इसका। जिस भाई को ये चाहिए वो मुझसे रब्ता कर सकता है और ये पूछ सकता है किस शॉप पे खड़ी है। कमेंट्स में मैसेज वगैरह करके। लॉकडाउन में भी कह लेंगे बाइक सेल परचेज़ हो रही है, लेकिन कुछ शॉपें हैं जो ऐसी जो बाइकें वगैरह ले भी रहे हैं और सेल भी कर रहे हैं। लोग कस्टमर ज़रूरत की वजह से सेल करके जा रहे हैं। ये सेल्फ स्टार्ट गाड़ी है, बहुत प्यारा मॉडल है और टैंकी डबल बिल्कुल स्क्रैच लेस हैं इसलिए।